بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. قال الله تعالى: فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها. محترم حضرات، علامات قیامت کا سلسلہ ہر ماہ کی آخری جمعرات ہم اس موضوع پر کہتے اور سنتے چلے آ رہے ہیں. بہت ساری علامات اور بہت ساری نشانیوں کا تذکرہ پچھلے دروس میں ہو چکا ہے. آج کے درس میں بھی میں مزید تین یا چار علامتیں جن کا شمار قیامت کی علامات صغرا یعنی قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں ہوتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا، یہ طبرانی کی روایت ہے اور جسے صحابی رسول عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا ہے. فرماتے ہیں: ان من اقتراب الساعة انتفاق الاہل. کہا کہ قیامت کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ قیامت سے پہلے چاند موٹا ہو جائے گا. قیامت، صحیح حدیث ہے کہ قیامت سے پہلے چاند موٹا ہو جائے گا. کیا مطلب ہے اس کا؟ پہلی تاریخ کو چاند جو نظر آتا ہے بہت چھوٹا نظر آتا ہے. پہلی تاریخ کا چاند، عربی مہینے کا جو پہلا چاند ہوتا ہے، پہلے تو بڑی مشکل سے دکھتا ہے اور بس چند منٹوں کے لیے رہتا ہے، ہضم ہو جاتا ہے. پہلی تاریخ کا چاند مشکل سے دکھتا ہے. پیارے نبی فرما رہے ہیں کہ قیامت کے قریب ایسا ہوگا کہ چاند موٹا ہو جائے گا، رہے گا تو پہلی تاریخ کا ہی، لیکن اتنا بڑا دکھے گا جیسے دوسری تیسری تاریخ کا چاند رہتا ہے. آپ فرما رہے ہیں قیامت کی علامت ہے، قیامت کی نشانی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ کبھی بھی چاند کے سائز کو دیکھ کے یہ ڈکلیئر نہیں کرنا، دیکھو یہ دوسرے دن کا چاند ہے، یہ تیسرے دن کا چاند ہے. لوگ اس طرح کرتے ہیں رمضان میں، بولتے ہیں دیکھو چاند کتنا بڑا ہے، پہلی تاریخ کا ایسا رہتا ہے کیا؟ عورتوں کی جگہ آواز نہیں آ رہی. خواتین سے جو ہے شکایت آئی ہے کہ خواتین میں آواز نہیں جا رہی ہے. جی، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ قیامت کی نشانی یہ ہے کہ چاند موٹا ہو جائے گا، یعنی رہے گا پہلی تاریخ کا چاند لیکن موٹا نظر آئے گا، جیسے دوسرے دن کا ہوتا ہے، تیسرے دن کا ہوتا ہے. ہم نے کہا اس سے پتہ چلتا ہے کہ کبھی بھی چاند کے سائز کو دیکھ کے یہ بولنا نہیں، دیکھو یہ دوسری تاریخ کا ہے، تیسری تاریخ کا ہے. آج سے 1400 سال پہلے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے لوگوں نے کہا، دیکھیے یہ چاند کتنا ہے، دوسری دن کا ہے. کہا کہ دوسرے دن کا لگ رہا ہے یہ، کیونکہ ذرا بڑا تھا. ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نہیں، وہ بڑا ہو صحیح، وہ پہلا چاند ہے، وہ پہلی تاریخ کا چاند ہے. اور یہاں ایک بات غور طلب ہے، حدیث کے جو الفاظ ہیں انتفاق الاہل، کہ قیامت کی ایک نشانی ہے چاند کا موٹا ہو جانا. ہم سمجھتے ہیں
कि इसमें दरअसल प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हकीकत की तरफ भी इशारा कर रहा है कि क़ियामत से पहले, क़ियामत के करीब चांद का मसला इस उम्मत का एक अजीम मसला बन जाएगा। समझ रहे, इस तरफ भी इशारा है। और वाकईतन आप देखेंगे रुयत हिलाल का मसला, चांद का मसला, ये इतना हसास, इतना अजीम और इतना बड़ा मसला बन गया, क्या उलमा, क्या साइंटिस्ट, क्या साइंसदान, क्या मुहक्किकीन, क्या हुकूमतें, सब बहस करके आजिज आ गई एक नतीजे तक पहुंचने के लिए, एक रिजल्ट तक पहुंचने के लिए कि सारी दुनिया का एक चांद होना चाहिए या अलग अलग चांद होना चाहिए। सऊदी अरब ने भी काफ़ी सेमिनार कर दिए इस मौजू पर, और मौजू की अहमियत के पेश नज़र सेमिनार में उलमा को भी बुलाया, मुस्लिम साइंसदानों को भी बुलाया, सबको एक साथ बिठाया, एक मजलिस में बिठाया, ताकि किताबो सुन्नत के नाहिये से, साइंटिफिक नाहिये से बहस करके इस मसले में किसी नतीजे तक पहुंचा जाए। लेकिन यह ऐसा अजीब व गरीब मसला है कि कभी उलमा एक नतीजे तक नहीं पहुंच पाए। समझ रहे हैं? इसका मतलब यह हुआ, अल्लाह ताला हमारे दीन के सिलसिले में कहता है वमा जअला अलैकुम फिद्दीन मिन हरज, अल्लाह ने दीन के सिलसिले में तुम पर कोई तंगी और कोई हरज नहीं रखा है। एक इंसान जुस्तजू कर रहा है अल्लाह तबारक व ताला के दीन के एक हुक्म को समझने की, और मेरी एक जुस्तजू एक रिजल्ट दे रही है और आपकी जुस्तजू एक रिजल्ट दे रही है, और दोनों का मकसद है अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पे अमल करना। तो मतलब ये हुआ, ये ऐसा मसला है कि इसको हक़ो बातिल की जंग नहीं बनाना चाहिए जैसा हमारे शहर में बाज़ नादानों ने बना रखा है। और ये ऐसा मसला है कि जिस मसले में उलमा बहस करके थक चुके हैं, और अफसोस है कि इस मसले को पब्लिक में लाके पब्लिक सेमिनार करके पब्लिक का एक मौजू बना के रख दिया लोगों ने, ये नादानी है, अफसोस है। जिसके पास इल्म नाम की कोई चीज़ नहीं वो भी फतवा देता है, न सिर्फ फतवा देता है, उलमा से बहस करता है इस मसले में आके। हमने देखा जी, इल्म जिसके पास नहीं, उलमा से पूछना नहीं, बहस करता है बाकायदा बैठ कर। समझ रहे, ये जो है ना अच्छी बात नहीं, अच्छी अलामत नहीं है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोया इन्हीं हालात की तरफ इशारा किया जब आपने ये फरमाया इन मिन इख्तिराब अस्साअत इंतिफाख अलहिल्ला, कि क़ियामत के करीब होने की अलामत में से एक अलामत और एक निशानी है कि चांद मोटा हो जाएगा। तो गोया चांद का मसला एक अहम मसला बन के जाहिर होगा, रोनुमा होगा, और चांद के मसले में बहुत कुछ जो है लिखा जाएगा, कहा जाएगा, सुना जाएगा, पढ़ा जाएगा, और आज हो रहा है। और समझना चाहो तो अहले इल्म ने बहुत आसानी से उसका हल पेश किया। बहुत सारे सेमिनार करने के बाद जो फाइनल रिजल्ट जो दिया अहले इल्म ने, कहा क्या है, कहा कि इस मसले को बुनियाद बना के मुसलमानों की सफ़ों में इंतशार ना पैदा करो, मुसलमानों की सफ़ों में फूट ना डालो। अगर आप मुस्लिम कंट्री में रहते हैं, बादशाह जो डिसीजन लेता उसको मान के चलो, नॉन मुस्लिम कंट्री में रहते हैं मुसलमानों की नुमाइंदा मरकज़ी हिलाल कमेटी जो डिसीजन लेती वो मान के चलो, वो गलती करते हैं तो अल्लाह के पास वो जवाब दें, वो पूछे जाएंगे, वो पकड़े जाएंगे। समझ में आ रहा है? बहरहाल मैं ज़्यादा तफसील में जाना नहीं चाहता। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोया इस हदीस में इन मिन अशरात अस्साअत इंतिफाख अलहिल्ला के अलामत क़ियामत में से एक अलामत यह भी है चाँद का मोटा हो जाना, इस तरफ भी गोया मौजूदा हालात की तरफ भी इशारा है। हजरत एक और अलामत प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताइए, क़ियामत की जो अलामत सुग्राएँ, क़ियामत की छोटी निशानियाँ, उनमें से एक है हज़रत अबू हुरैरा की हदीस है, सही मुस्लिम में मौजूद है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़ियामत से पहले ज़मीन अपने ख़जाने उगलेगी। हाँ, आपने हदीस के जो अल्फाज है क़य करने से ताबीर किया, ज़मीन क़य करेगी, क़य करके अपने अंदर पोशीदा ख़जाने निकालेगी,
सोने के चांदी के फला के फला के। सही मुस्लिम की हदीस है। देखो कितनी बड़ी बात है। एक तो ये है, ये कियामत के दिन भी होने वाला है। ज़मीन का उगलना, ज़मीन के अंदर जो ख़जाने अल्लाह ने रखे हैं, ज़मीन का वो ख़जाने उगलना, ये क़ियामत के दिन भी होने वाला है। हम सूरह ज़िलज़ाल पढ़ते हैं, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अथक़ालहा। जब ज़मीन में ज़लज़ला आएगा, सारी ज़मीन झिझोड़ दी जाएगी, उस वक्त ज़मीन अपने ख़जाने उगलेगी। व अख़रजतिल अर्ज़ु अथक़ालहा, ये क़ियामत के दिन भी होने वाला है, लेकिन क़ियामत से पहले भी होने वाला है। हदीस में जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहा कि क़ियामत से पहले ज़मीन क़य करेगी, अपने ख़जाने निकालेगी, ख़जाने उगलेगी। और मुझसे बेहतर आप जानते हैं, मुझे तफसीलात बताने की ज़रूरत नहीं कि आज इंसान इस ज़मीन के अंदर पोशीदा कैसे कैसे ख़जाने निकाल रहा है। सोना तो बहुत पहले से निकल ही रहा है, कितनी कीमती धातें ज़मीन के अंदर से इंसान निकाल रहा है। पेट्रोल कहाँ से निकलता है? इसी ज़मीन से निकलता है। कीमती गैस इसी ज़मीन से निकलती है। कीमती धातें इसी ज़मीन से निकल रही हैं। कोयला इसी ज़मीन से निकल रहा है। क्या क्या चीज़ें इंसान ज़मीन की खुदाई करके, ज़मीन ने अपने अंदर, अपने सीने में, अपने पेट में जो ख़जाने जमा कर रखे हैं, इंसान अल्लाह ताला की दी हुई अक़ल, अल्लाह ताला की दी हुई सलाहियतों और अल्लाह ताला के नवाजे हुए वसाइल को इस्तेमाल करके ज़मीन के अंदर पोशीदा इन ख़जानों तक पहुंच रहा है और निकाल रहा है। और ये सब जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशिनगोई है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़मीन के क़य करने से ताबीर फरमाया। और हज़रात, तीसरी निशानी आज के दर्स में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़ियामत से पहले तिजारत बहुत आम हो जाएगी। फुशू तिजारा, हदीस के अल्फाज में फुशू तिजारा, तिजारत का आम होना, बिज़नेस का फैल जाना, तिजारत आम हो जाएगी, बिज़नेस आम हो जाएगा। देखो तिजारत तो पहले से रही, लेकिन क़ियामत से पहले का जो ज़माना है, इंसान नए नए कारोबार दरियाफ्त करेगा, नए नए बिज़नेस शुरू करेगा इंसान, अनगिनत लातेदाद तिजारतें होंगी, लातेदाद कारोबार इंसान। और ऐसे ऐसे कारोबार जो माजी के इंसान ने कभी जाने ना थे, इंसान जो अपने गुज़र बसर का इंतज़ाम करने के लिए कारोबार करेगा, फुशू तिजारा। और आज हम देख रहे हैं, आज हम देख रहे हैं हर तरफ जहाँ देखो जी, तिजारत ही तिजारत, कारोबार ही कारोबार, बिजनेस ही बिजनेस। दो इंसान मिलते हैं तो कारोबार की बात करते हैं, रिश्तेदार रिश्तेदार से मिलते हैं तो बिजनेस की बात करते हैं, दोस्त दोस्त से मिलता है तो तिजारत करने की प्लानिंग करता है। तिजारत बहुत आम है, और तिजारत इतनी आम होगी, इतनी आम होगी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हत्ता तुईन अल-मरअत ज़ौजहा। इंसान बिजनेस में इतना मशगूल होगा, इतना मसरूफ होगा कि खुद तनहा अपनी सलाहियतें तो लगा ही रहा है, अपनी घर वाली को भी बिजनेस में शरीक कर लेगा। आपने फरमाया कि क़ियामत से पहले तुम देखोगे बीवी बिजनेस में अपने शोहर की मदद कर रही है, बीवी औरत बिजनेस में अपने शोहर की मदद कर रही है। और ये मंजर भी आज हम देखते हैं, अपनी आंखों से देख रहे हैं, सुन रहे हैं। और इसका मतलब ये नहीं कि जैसे हमने शुरू में एक बात बताई, वो बात जहन नशीन रहे, कि कोई भी चीज़ अगर क़ियामत की निशानी बन जाती है तो वो काबिल मज़म्मत है, नहीं। ये बात याद रहे, क़ियामत की निशानी कुछ में जो चीज़ें, जिन चीज़ों को अलामत क़ियामत बताया गया, उनमें से अक्सर चीज़ें शर है, लेकिन बाज़ चीज़ें ऐसी हैं फ़ी नफ़्सी ही खैर है वो, और प्यारे नबी ने उसको भी क़ियामत की निशानी बताया। जैसे आपने कहा मेरी बेअसत ये क़ियामत की निशानी है, कहा मेरा नबी बन के आना, मेरा नबी बन के मबूस होना क़ियामत की निशानी है। तो वैसे ही इसका ये मतलब नहीं कि यहाँ शरीयत बिजनेस की और तिजारत की मज़म्मत कर रही, नहीं, मज़म्मत नहीं है। हाँ इतनी बात ज़रूर है
इसमें इशारा इस तरफ ज़रूर है कि इंसान दुनिया में बहुत मगन हो जाएगा, महव हो जाएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा उसकी ज़िंदगी के औकात बिजनेस में जाएंगे, कारोबार में जाएंगे, यहाँ तक कि वो अपनी पूरी फैमिली को बिजनेस में शरीक कर लेगा, कारोबार में शरीक कर लेगा। और बाज़ हदीसों में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जानिब भी इशारा किया है कि क़ियामत से पहले मार्केट ऐसा हो जाएगा कि सारे मार्केट पे बाज़ ताजिरों का कब्ज़ा होगा, बाज़ ताजिर होंगे, पूरे मार्केट पे उनका कंट्रोल होगा, उनका कब्ज़ा होगा। हदीसों में ये मफहूम भी मौजूद है। आज आलमी सतह पे अगर आप देखते हैं, लोग बताते हैं कि दुनिया की जो दौलत है, दुनिया भर की दौलत, हाँ, तो चंद लोगों के हाथ में है, गिने चुने चंद लोगों के हाथ में, समझ रहे हैं कि नहीं? सारी दुनिया का की माईशत, सारी दुनिया का बिजनेस, सारी दुनिया का सरमाया, दुनिया के कुछ ऐसे मुतमव्विल खानदान या कुछ ऐसे मुतमव्विल अफराद हैं कि सारी दुनिया की दौलत वो अपनी हथेलियों में समेटे हुए हैं। और प्यारे नबी ने फरमाया कि बिजनेस और कारोबार पर बास ताजिरों का कब्जा होगा, बास ताजिरों का तसल्लुत होगा, वो हम देख रहे हैं। ये तीसरी निशानी आज के दर्स की, और इसी से मिलती जुलती बात जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरी हदीसों में बताई है, और ये भी मुसनद अहमद की हदीस है, हज़रत अबू हुरैरा इसके रावी हैं, वो ये है, आपने फरमाया कि क़ियामत से पहले मार्केट करीब हो जाएंगे, तकारुबुल अस्वाक ला तकूमु साअ, मुसनद अहमद की रिवायत है, अबू हुरैरा रावी हैं रज़ियल्लाहु अन्हु, ला तकूमु साअ हत्ता तज़हर अल-फितन व ततकारब अल-अस्वाक। आपने फरमाया कि क़ियामत उस वक्त तक कायम ना होगी जब तक कि फितने ज़ाहिर ना हो जाएं और मार्केट करीब हो जाएंगे, मार्केट नज़दीक हो जाएंगे। क़ुरबान जाइए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी थे, आप जो अल्फाज बोलते थे वो वही इलाही की हिदायत पे बोलते थे। आज से 1400 साल पहले और आज दुनिया कितनी बदली है, लेकिन आज से 1400 साल पहले प्यारे नबी ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं उस अल्फाज में मौजूदा माईशत, मौजूदा सारा इक्तिसादी निज़ाम आ जा रहा है। क्या बड़ी बात बताई आपने, कहा कि क़ियामत से पहले बाजार करीब हो जाएंगे। क्या मतलब है बाजार करीब हो जाएंगे? मसाफतें सिमट जाएंगी, दुनिया सिमट जाएगी, जमीन अपनी वसअतों के बावजूद, ममालिक हजारों मील की मसाफतों के बावजूद जमीन एक बस्ती की मानिंद हो जाएगी, समझ रहे हैं? आलमी मंडी, ये मुख्तलिफ मार्केट्स, ये मुख्तलिफ बाजार आज उनकी हैसियत एक बाजार की होकर रह गई। ये दुनिया के जो अलग अलग मार्केट्स हैं, बाजार हैं, उन सब की हैसियत एक बाजार की होकर रह गई। देखिए कितनी बड़ी बात है। और दूसरी बात, आज देखो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का जो सिस्टम है, एक दुनिया किसी भी मुल्क की पैदावार आपको किसी दूसरे मुल्क में मिल सकती है। दुनिया का हर मुल्क दूसरे ममालिक से कितनी चीज़ें खरीदता है, अपने पास जो चीज़ें हैं वो देता है और जो चीज़ अपने पास नहीं वो दूसरों से लेता है। आज जिस सतह पर और जिस पैमाने पर यह लेन देन हो रहा है, अशिया का तबादला मुख्तलिफ मुल्कों के दरमियान हो रहा है, समंदरी जहाज़ों के ज़रिए, हवाई जहाज़ के ज़रिए, तारीख़ में कभी इतने बड़े पैमाने पे आलमी सतह पर बिजनेस नहीं हुआ था, कारोबार नहीं हुआ था। कितनी बड़ी बात है, मार्केट करीब हो जाएंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप जानते हैं मार्केट के बाज़ार के करीब होने का एक पहलू, कितना करीब हो गया मार्केट, आपकी मतलूबा चीज़, जो चीज़ आपको चाहिए अब कहाँ मिलती है? वल्ला आपके जेब में मौजूद है, सब सब आपके जेब में है, एक कदम बढ़ाने की ज़रूरत नहीं। हाँ, एक कदम आपको बढ़ाने की ज़रूरत नहीं, घर से बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं, जेब से मोबाइल निकालो, अल्लाहु अकबर, कौन सी चीज़ का ऑर्डर होना, आप घर बैठे ऑर्डर करते हैं और घर बैठे वो चीज़ आप तक पहुँच जाती है, पूरा मार्केट आपके घर में आ गया।
پورا مارکیٹ آپ کے جیب میں آ گیا. قربان جائیے پیارے نبی نے کیسے الفاظ اس ارشاد فرمائے, تتقارب الاسواق. اسی لیے پیارے نبی نے فرمایا اوتیت جوامع الکلم, اللہ تعالیٰ نے مجھے جامع کلمات عطا کی, آپ کی خصوصیت تھی ہے. اور جوامع الکلم کا مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو الفاظ بولا کرتے تھے, جو جملے بولا کرتے تھے, کہنے اور سننے کے لیے تو بڑے مختصر ہوتے تھے, مگر معنی اور مفاہیم کے سمندر ان کے اندر سموئے ہوتے تھے. صدیوں کے معنی اور مفاہیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کے اندر سموئے ہوتے تھے. تو آپ نے یہ سب الفاظ اس وقت استعمال فرمائے, یہ سب جملے, یہ سب تعبیرات اس وقت ارشاد فرمائی جب دنیا موجودہ تمام تر ترقیوں سے آری تھی. لیکن دیکھیے کہ دنیا کی سائنسی ترقی کے دور میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہوئی تعبیرات, وہ الفاظ, وہ جملے, وہ ملفوظات, وہ فرمودات, وہ ارشادات کس طرح سے موجودہ نظام پہ اور موجودہ سسٹم پہ, موجودہ صورتحال پہ صادق آ رہے ہیں. تو بہرحال پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی صداقت کی بہت بڑی دلیل ہے, اور اس بات کی دلیل ہے کہ علم حدیث کو محدثین نے جو محفوظ کیا, واللہ علم حدیث پوری طرح سے محفوظ رہا, محفوظ رہ کر وہ ہم تک پہنچا ہے. یہی وجہ ہے حدیثوں میں جو لکھا ہوا ہے وہ ہم اپنی آنکھوں سے ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں. اور بھی نشانیاں ہیں جن کا تذکرہ ہم انشاءاللہ آنے والے دروس میں سنیں گے. آج اسی پہ اکتفا کرتے ہیں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی علامات قیامت میں جو شر کا پہلو ہے ہم سب کی, آپ سب کی اور ہماری آنے والی نسلوں کی, شر کے اس پہلو سے حفاظت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.